मेरी मानो तो प्लीज खरीदना भी मत, खरीदना भी मत। ने ये शायद मुश्किल से 2 बार यूज किया है एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो हाउ आर यू ऑल डूइंग? आई एम एब्सोल्युटली फाइन। सॉरी, मैं बहुत दिनों से एक्टिव नहीं थी, मैं थोड़ी सी बिजी थी और थोड़ी सी आलसी हो गई थी, बट नाउ आई एम बैक। सो दिस इज माई फर्स्ट 2021 वीडियो। विंटर्स का टाइम है, एवरीबडी नोज हाउ इम्पॉर्टेंट लिप बाम इज, और स्पेशली आई लव लिप बाम्स। लाइक आई कैन नॉट डू विदाउट लिप बाम, आई कैन डू विदाउट एनी थिंग आई गेस, बट नॉट विदाउट लिप बाम्स। सो दिस इज गोना बी माई वर्स्ट, लाइक माई पर्सनल बेस्ट एंड वर्स्ट लिप बाम्स। वर्स्ट तो कुछ कम ही है, एक आध ही हैं, यूजली दे आर फाइन। एंड आई एम ऑल्सो गोना टेल यू विच इज़ माई अल्टीमेट फेवरेट विच इज़ माई अल्टीमेट फेवरेट लिप बाम। So I think without any further ado, let's get started. And please do not forget to subscribe to my channel if you like what I make, and also please hit the thumbs up button. I have 6 lip balms for this video. Like, I'm gonna review 6 lip balms in this video, and I will definitely try to put hand swatches as well as the lip swatches of the lip balms, because definitely thoda color, thoda tint, sab kuch chahiye hota hai. And you want to know ki kya color hai, so I will definitely try. And I think let's just get started. So this is one of my favorite lip balms, और इतना ही रह गया इसमें। I have used all of it, और इसलिए मैं इसे सेव करके रख रही हूँ अभी, मे बी। तो ये इतना ज़्यादा अच्छा लिप बाम है, इफ़ यू हैव रियली चैप्ड लिप्स, या फिर कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा ही ख़राब हो जाते हैं लिप्स, use this overnight and you'll definitely see some significant results. मतलब एक रात में ही results पता चल जाते हैं। The only little drawback कि इसमें tint नहीं है, तो अगर आपको tint ही पसंद है तो I don't think you would like it. Otherwise as a lip balm बहुत ही ज़्यादा अच्छी lip balm है, बहुत ज़्यादा पसंद है। तो usually मैं इसे day to day basis पे नहीं लगाती हूँ, पर जब मेरे lips कुछ ज़्यादा ही chap हो रहे होते हैं तब मैं इसे use करती हूँ, and I really like it. So a thumbs up. Next one that I have is this one. It is the Alia New York limited edition baby lips, and it is in the shade High Line Wine. मुझे अभी भी याद है जब मैंने ये खरीदा था, I was so excited, क्योंकि मुझे baby lips in all बहुत अच्छा लगता है, but this is literally waste of money. Especially मेरे लिए तो waste of money है, क्योंकि इट्स सो टिंटेड कि मुझे नहीं लगाया जाता ये बिल्कुल भी, बिकॉज इफ आई वॉन्ट दिस अमाउंट ऑफ टिंट ना, तो मैं लिपस्टिक ही लगा लूँगी, मैं लिप बाम में ऐसा शेड बिल्कुल नहीं प्रेफर करूँगी। एंड इट्स आई शो यू द हैंड स्वॉच राइट नाउ, सी, मतलब मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किया है, इट्स ऑल देयर, क्योंकि मैं यूज़ कर ही नहीं सकती हूँ। सो आई रियली डोंट लाइक इट। सी, दिस इज वन स्वॉच, why would I use a lip balm which has this much tint? I personally don't like that amount of tint in a lip balm. मुझे लगता है lip balm are more of a natural, you know, why I use lip balms majorly to moisturize my lips. और अगर मैं ये use करती हूँ तो होता क्या ना, मैंने एक swatch डाला, मुझे नहीं लगता moisturize हुआ, क्योंकि I rub it on my lips. तो अब इसको rub कर लेती हूँ ना, तो it's something else, literally something else. Even when I wear lipsticks, I do not wear lipsticks of this shade. So this is a thumbs down for me. I really don't like it. And yeah, if you do not like tints or a very dark tinted lip balms, do not go for this. This lip balm is my current favorite. I am loving it. क्योंकि इसमें glossy effect है. It's completely sheer. It has got no color. I love it. Right after I apply it, मेरे lips बहुत ज़्यादा plump हो जाते हैं, like instantly plump. I love it. और plus एक glossy effect आता है ना, तो naturally your lips starts to look more plump. Like that is some kind of illusion or whatever. But it is what it is. So it is this Nivea Fruity Lip Balm, 3 benefits in one. This is my very recent purchase, like latest purchase मेरा ये है, and I love it. इसकी fragrance, oh god, to die for. ऐसा लगता है literally strawberry लगा लिया है और फिर उसे खाने का भी मन करता है, ठीक है, मतलब बहुत ही अच्छी smell है, I love it.
I love what it does to my lips. I love how it smells. I love how it makes my lips look. मतलब सब कुछ. It does everything you want in a lip balm. थोड़ा सा reapply ज़्यादा करना पड़ता है definitely, but I think it's worth it because it's only for ₹60. So the next one is also a Nivea Strawberry Shine one. और ये मेरा शायद तीसरा tube है. And I really like it because इसकी जो tint है ना, it's so good. It's one of my favorites. I'll tell you the cons which I don't like about it. पर पहले अच्छाइयों की बात कर लेते हैं. तो पहले अच्छाइयों की बात करें, I love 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 the tint that it gives to my lips personally. मतलब ये दिखने में बहुत ज़्यादा रेड लग रहा है. एकदम न्यू पैकेजिंग है तो ये दिखने में बहुत ज़्यादा रेड लग रहा है. मिनिमल टिंट है, मिनिमल, नॉट इवन रेड, नॉट इवन पिंक. इट्स वेरी वेरी शेयर एक्चुअली मॉइस्चराइजेज योर लिप्स. नाउ टॉकिंग अबाउट द कॉन, इट्स जस्ट दैट इट स्टेज फॉर अ वेरी लेस टाइम एंड यू हैव टू रब इट. मतलब इसको भी बहुत ज़्यादा ना ऐसे घिसना पड़ता है तब जाके लगता है कि हाँ अब लिप्स मॉइस्चराइज हो रहे हैं. और उसके बाद भी बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं रहता है. बट ओवरऑल आई लाइक इट. एंड स्पेशली ना ये कॉम्बोज में मिल जाता है, तो स्पेशली जब मैं कॉम्बो खरीदती हूँ तो कॉम्बो में ये आता ही आता है तो खरीद लेती हूँ मैं. दिस इज़ नॉट वेरी फेवरेट ऑफ माइंड बट आई लाइक इट. आई डोंट नो वॉट टू से अबाउट दिस लिप बाम. और मुझे लगता भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा लोगों ने ये लिप बाम ट्राई किया होगा. और मेरी मानो तो प्लीज़ खरीदना भी मत, खरीदना भी मत. दिस इज द मिस क्लेयर बटर लिप बाम. इसमें बहुत सारे शेड्स थे टू बी ऑनेस्ट. और मैंने इसलिए सबसे लाइट वाला शेड मंगाया था बट मुझे नहीं पता था कि ये इतना लाइट आ जाएगा कि इट यू नो इट फेड्स मी आउट. आई नो. एंड इसकी स्मेल बहुत ही ज़्यादा गंदी है. आई कैन नॉट स्टैंड इट. इट टेस्ट लाइक मेडिसिन. मैंने ये शायद मुश्किल से दो बार यूज़ किया है एंड इट्स स्टिल देयर. क्या करें, ये बहुत ही ज़्यादा गंदा है, बहुत ही. सो नेवर एवर बाय इट. किसी को अगर ट्राई करना हो तो प्लीज़ मेरे से ले लेना, पर खरीदना मत. खरीदना मत. एंड नाउ कम्स माय लास्ट लिप बाम जो कि मेरी अल्टीमेट फेवरेट है. और ये मेरी अभी से फेवरेट नहीं है, इट्स बिन लाइक एटलीस्ट 5 years जब से मैं इस लिप बाम को यूज़ कर रही हूँ. एंड आई नो एवरीबडी नोज अबाउट इट. इट्स नन अदर देन द मेबेलिन बेबी लिप्स एंड स्पेशली इन द वेरियंट चेरी किस. मतलब मुझे इसका कोई और वेरिएंट मैंने आज तक ट्राई नहीं किया है, सिर्फ ये चेरी किस. इट कॉम्प्लीमेंट्स माय लिप कलर सो नाइसली, सो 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 नाइसली. मैं नहीं बता सकती हूँ, मतलब लिटरली जैसे ही मैं इसे अप्लाई करती हूँ ना, मेरे लिप्स बिकम सो प्लम. पहली बात, ये इतना डीप मॉइस्चराइज करता है ना, इससे ज़्यादा मॉइस्चराइज करने वाला कोई लिप बाम मुझे पर्सनली अभी तक मैंने जितने यूज़ किया उसमें नहीं मिला मुझे. ये बहुत ज़्यादा डीपली मॉइस्चराइज करता है. मतलब मैं जैसे ही इसे लगाती हूँ ना, अगर मेरे लिप्स ड्राई हो जाते हैं इंस्टेंटली दे प्लम्प, इंस्टेंटली. और प्लस द शेड इट्स टू डाई फॉर. स्पेशली मेरा जो लिप कलर है उस पर बहुत अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करता है. तो आई लव इट. आई डोंट थिंक दिस एनीथिंग दैट आई नीड टू से अबाउट इट. सो दिस इज माई फेवरेट फेवरेट लिप बाम. So guys, this is for the video. Thank you so so much for tuning in and I hope you liked my collection of lip balms, my review of lip balms. I am a lip balm person, so trust me on the lip balm reviews. Literally, trust me. So I think this is it. I'll see you next time very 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 soon. And if you have suggestions of any kind, please drop it in the comment section or you can also DM me on my Instagram. I'll leave the ID in my description box. But thank you so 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 much for watching. I'll see you the next time. Bye.